समृद्धि जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। फर्ज ए मोहब्बत किसी से अदा नहीं होता, कि फर्ज ए मोहब्बत किसी से अदा नहीं होता, जो किस्मत में होता है वो कभी जुदा नहीं होता। चलो उनसे दिल लगा के ये सबक तो मिला, कि चलो उनसे दिल लगा के ये सबक तो मिला, शायद कि हर पत्थर यहाँ खुदा नहीं होता, शायद कि हर पत्थर यहाँ खुदा नहीं होता। समृद्धि जी, अगर शायरी की एक भी लाइन आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आई मिस यू समृद्धि जी।